अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं माशाल्लाह ये बहुत ही खूबसूरत कोटा बच्चा है जो प्रेजेंट कर रहे हैं अलहम्द गुड फार्म और सिद्रा गुड फार्म, जिनका लोकेशन है भोपाल एमपी। अलहम्द गुड फार्म के ओनर का तो नाम मुझे पता है, काजिम भाई, और बहुत सारे लोगों को भी पता होगा क्योंकि काजिम भाई बहुत ही आला काम करते हैं कोटा में, और एक से बढ़ के एक क्वालिटी इनके पास रहती है कोटा में दोस्तों। और ये जो बकरा है ये अभी एक दांत पे है, अराउंड 35 से 36 इंच इसकी हाइट है। अगर किसी को डाउट है तो आप लोग हाइट नाप के भी वीडियो मांग सकते हैं, ताकि आप लोग का जो भी डाउट है वो डाउट क्लियर हो जाएगा और एक्चुअल हाइट भी आपको पता चलेगी। और इसका वज़न आएगा अप्रॉक्स 50 kg, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, और ट्रांसपोर्टेशन वगैरह में भी वेट लॉस होता है दोस्तों। और ये काजिम भाई का ये नंबर व्हाट्सअप पे भी अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे तो आप उन्हें इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सअप कीजिए, जैसे ही भी फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, एंजॉय द वीडियो गाइज़।